गाइस आपके पास भी ऐसा नोकिया का फ़ोन रिपेयर करने के लिए आता होगा जिसकी जो सिम का जो सॉकेट है वो टूट जाता है। तो दोस्तों बहुत सारे दुकानदार भाई इसको रिपेयर नहीं कर पाते और दोस्तों वो जम्पर वगैरह करते हैं। तो इसमें ऐसा करने की कोई भी जम्पर करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली करना ये है कि जो स्क्रैप बोर्ड होता है वहाँ से आपको एक पिन निकालनी है। कुछ इस तरह से मैंने पिन निकाली है और गाइस वहाँ पे आपको शोल्डर को नीचे से आपको निकालना है और गाइस आप देख सकते हैं मैंने दूसरी पिन को कुछ इस तरह से लगा लिया है। और गाइस आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से उस सॉकेट को वापस से दूसरे में फिट कर दिया। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको फिट करना है और दोस्तों परफेक्टली ये फिट हो जाएगा। और गाइस आपको नीचे से इसको सोल्डर कर देना है, आपका काम परफेक्टली हो जाएगा। आपको कुछ भी जंपर वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है।